इस आदमी को बर्फ में बने एक छोटे से छेद से अजीब आवाज सुनाई दी तो उसने बिना सोचे समझे अंदर जाने का फैसला कर लिया। सुरंग इतनी तंग थी कि उसके शरीर के लिए मुश्किल से जगह बन रही थी, लेकिन फिर भी वह हिम्मत करके धीरे धीरे आगे बढ़ता गया। जैसे जैसे वह अंदर जाता गया रास्ता और भी खतरनाक होता गया और उसे लगने लगा कि शायद उसने बड़ी गलती कर दी है। फिर अचानक उसने कुछ ऐसा देखा जिससे वह घबरा गया। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि यह पप्पी बच सके। अब देखो, असल में वह गुफा उसने खुद से बनाई थी और वह आवाजें ऐसे ही थी।